माँ आपका गर्दन दर्द कितना साल से चालू हुआ? 2 साल से। किस तरह से आपका दर्द चालू होता है? ये सर हाँ, मतलब सर के तरफ, कान, थोड़ा सा फेस के तरफ भी आता है? ये हाँ। कान ये पूरा ये इतना बाता ये सर अच्छा, दर्द जाके कितना तक नीचे आता है? पूरा कंधा तक आ जाता है, यहाँ तक। अच्छा, ये जो 2 साल से ये भुगत रहे हैं आप, निजी जिंदगी में क्या दिक्कत होता था? वो हमेशा कुछ ज्यादा काम करने से और भी दर्द बढ़ता है। अच्छा। और ऐसे तो दर्द हमेशा रह रहा था, ऐसे अच्छा। सोने होने से भी हाँ। ज्यादा देर लेट गए तो दर्द होने लगता है हमेशा ही, इसमें मतलब एनी टाइम मतलब फील होते रहता है दर्द। अच्छा, जो आप जब आए मेरे को दिखाने पहली बार, पहले दफा, तब 10 में कितना दर्द था? 10 में 10 ही दर्द। 10 में 10 दर्द, ठीक है। ढीला छोड़िए, लूज। माँ रिलैक्स रखिए, ढीला। कोनी जो है वो पीछे धक्का दीजिए माँ, बस। माँ ढीला, लूज रखिए, ढीला छोड़िए सर को। माँ ढीला छोड़िए सर, माँ छोड़िए, बस। छोड़िए माँ, छोड़िए, छोड़िए माँ। सीधा देखिएगा दीवार, दाहिना बायां माथा घुमाइए, पूरा घुमाना है। हाँ माँ, दाहिना पूरा, बायां पूरा, दोनों तरफ गर्दन घुमाइए माँ। और एक बार, ठीक है, कोई दिक्कत? ऊपर नीचे कीजिए माँ, ठीक है माँ, कोई दिक्कत नहीं ना? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, फिर से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, कस के 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। माँ भांज कीजिए, कीजिए। 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। माँ हाथ ऐसे करके उठाएंगे पूरा। हाँ, इनकलाब जिंदाबाद, महारानी। साइड से। हाँ। थैंक यू।